तौबा तौबा तौबा। माफ करना, मैं गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ। हमारा भाई जोगिंदर जनता माफ नहीं करेगी। तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया। कौन है ये लोग? कहां से आते हैं? अरे कहना क्या चाहते हो? कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। प्यारी समझ गई। ये बाबूराव का स्टाइल है। आगे स्वाद। पुरानी यादें ताजा करेंगे जब शो बनाने वाले चूतिया थे और हम भी। तो आओ यार शुरू करते हैं बिना किसी डेडिकेशन के। राजा जी अपनी शक्तियों का पूरा इस्तेमाल कर रहे हो, लेकिन लौंडा यहां नहीं रुक। उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा। आयो रे माँ। कैसा लगा मेरा मजाक? प्यारी समझ गई। प्यारी समझ गई। क्या करें, सबकी आती नहीं, हमें आती नहीं। छोटी बच्ची हो क्या? गया कहाँ? आइए सेठ जी। मुझे घर जाना है। मुझे घर जाना है।